नाम है टुनटुन चिड़िया, जो लाती है आपके लिए कहानी बढ़िया बढ़िया। आज जो मैं आपको कहानी सुनाने वाली हूँ वो कहानी है चिंटू चिड़िया की। चिंटू चिड़िया एक छोटी चिड़िया है जो अभी अपने पंखों पर उड़ना नहीं जानती, पर वो हार नहीं मानती। हर दिन कोशिश करती है ताकि वो उड़ना सीख सके। उसके साथ वाले दोस्त अपने पंखों पर उड़ना जान चुके हैं, लेकिन वो चिंटू चिड़िया की मदद नहीं करते, बल्कि उसका मजाक उड़ाते रहते हैं। अरे देखो तो, एक बार फिर से कोशिश कर रही है, इससे तो नहीं हो पाएगा। चिंटू चिड़िया उन सभी की बातों को नजरअंदाज कर देती है और हर दिन कोशिश करती है, लेकिन हर दिन वो नाकामयाब रहती है। और फिर एक दिन जब उसके दोस्त उसका मजाक उड़ाते हैं, तब मानो वो हार जाती है और वो रोते रोते अपनी माँ के पास जाती है।